इस आवाज़ को सुनिए, उसके बाद आपको प्रॉब्लम बता रहे हैं। बंद कीजिए पूरा। आपने देखा कि ये पूरा पंप सेट की तरह चल रहा है वॉशिंग मशीन टॉप लोड वर्लपूल का। इसका शॉकर ख़राब है दोस्तों, तो चलिए शॉकर दिखाते हैं वो कहाँ रहता है और किस तरह से वो लगा रहता है और कहाँ पे आपको किस तरह से दिखता है, सब देखिए। इसका यही शॉकर है और ये ख़राब है, इसको चेंज करने के बाद जो है ये बीमारी ठीक होगा दोस्तों।